डियर पेरेंट्स टीचर्स एंड किड्स टुडे वी आर डिस्कसिंग सीनियर केजी जीके जनरल नॉलेज सिलेबस एंड एग्जाम पैटर्न सिग्मा प्री स्कूल इज लोकेटेड इन मोड़ासा इट्स एन एक्टिविटी बेस्ड एजुकेशन स्कूल वी आर गिविंग एजुकेशन थ्रू एक्टिविटीज सो टुडे वी आर डिस्कसिंग द जनरल नॉलेज फॉर सीनियर केजी दिस इज द फर्स्ट लाइन सिलेबस फॉर द जनरल नॉलेज इज हाउस होल्ड टॉयज एंड देयर नेम्स नंबर वन घरमां जे रमकड़ा होय ए अने एमना नाम किड्स शुड नो ऑल दीस थिंग्स नंबर टू बॉडी पार्ट्स एंड देर नेम्स अवर बॉडी पार्ट्स एंड देर नेम्स एंड देर स्पेलिंग्स वी शुड नो द स्पेलिंग्स दिस इज सीनियर केजी फैमिली मेंबर्स वी हैव डिफरेंट फैमिली मेंबर्स इन अवर फैमिली सो दे आर लाइक ब्रदर सिस्टर फादर अंकल एंड लाइक दैट सो वी नीड टू नो द फैमिली मेंबर्स देर स्पेलिंग्स एंड एवरीथिंग इन द सीनियर केजी लिविंग एंड नॉन लिविंग थिंग्स लिविंग एंड नॉन लिविंग थिंग्स लिविंग એટલે કે જે જીવે છે તે અને નોન લિવિંગ કે જે જીવતું નથી તે સપોઝ ધીસ ઇઝ અ નોન લિવિંગ થિંગ આઈ એમ અ લિવિંગ થિંગ હું લિવિંગ છું કારણ કે હું ચાલુ છું ખાઉં છું પીવું છું સો આઈ એમ અ લિવિંગ થિંગ એન્ડ ધીસ બોર્ડ ઇઝ અ નોન લિવિંગ થિંગ તો લિવિંગ એન્ડ નોન લિવિંગ ધેન કલર્સ ઓફ ધ ઓબ્જેક્ટ એન્ડ સ્પેલિંગ કોઈ પણ ઓબ્જેક્ટ હોય તો એનો કલર પણ ખબર પડવો જોઈએ આઈડેન્ટિફાય કરવો જોઈએ કે ધીસ ઇઝ અ પેન એન્ડ ઇટ્સ કલર ઇઝ બ્લેક એન્ડ ઇટ્સ spelling b-l-a-c-k b-l-a-c-k this is a watch and its color is silver s-i-l-v-e-r like that and these are the writings and its color is blue now next flowers fruits and vegetables classification students should know which flowers are there which fruits are there which are the vegetables and their classification he or she should know that this is the flower we put in the flower column we put in the fruit column we put in the vegetable column then domestic and wild animals with spelling domestic animal na par spelling avadva joiye and wild animal na par spelling avadva joiye see these are the household items what is this a doll what is this a ball what is this a doll and ball and a drum aeroplane car fruits what is this fruits apples and pineapple and chiku and banana and strawberry and watermelon and tomato and cauliflower and brinjal and carrot see all the flowers and these all are included in the syllabus and last is birds peacock is a bird hen is a bird so we are discussing these things next is the first question choose the correct name yahan pe jo picture diya hai uska naam hame pasand karna hai and here three options are given and the, of the toy from the box given below and write it below the picture iske niche picture jo hai yahan pe likhna hai now see what is this beta very good this is a doll so where is the spelling doll d o l l so we need to write here d o l l to is tarah se hame kaam karna hai so doll next question aata hai aapka choose the correct name of the part of our body पार्ट ऑफ अवर बॉडी यहाँ पे पिक्चर दिया है वो पार्ट ऑफ अवर बॉडी कौन सा है आईज है ईयर्स है नोज है टंग है हैंड है लेग है कौन सा है विच पार्ट इज दैट एंड राइट इट बिलो द पिक्चर इसके नीचे हमें लिखना है व्हाट इज दिस ई वाई ई यू कैन राइट ई वाई ई एस आईज भी लिख सकते हैं आई भी लिख सकते हैं व्हाट इज दिस हैंड एंड व्हाट इज द स्पेलिंग एच A N D ये स्पेलिंग याद करना है सीनियर केजी में दिस विल कम एच ए एन डी एंड व्हाट इज दिस लेग व्हाट इज द स्पेलिंग एल ई जी एल ए जी नहीं है एल ई जी देन यू विल गेट वन मार्क नेक्स्ट जो एक्सरसाइज आपकी आती है एग्जाम में तो ये इस तरह से आती है चूज द करेक्ट नेम ऑफ द फैमिली मेंबर्स या आपके फैमिली मेंबर्स में कौन है सपोज के आप गर्ल है तो ये कौन है आप मतलब बॉय है तो ये कौन है एंड Write it below the picture. Now this is a boy. Family member में आपका boy है तो आपका क्या आएगा बेटा भाई भाई को क्या करेंगे इंग्लिश में ब्रदर बी इतना याद करना पड़ेगा ब्रदर देन who is she sister who is she s i s t e r sister and who is he father You can say uncle, you can say uncle, you can say father. He is not a grandfather. Grandfather नहीं है ये हम लिख सकते हैं father. So F A T H E R father. See brother and father में कौन सा common है brother में T H E R यहाँ पे भी आता है T H E R यहाँ पे भी आता है bro B R O T H E R ठीक है किस तरह से spelling तैयार करना है आपको
ઘર પર કેવી રીતે બાળકોને સ્પેલિંગ તૈયાર કરાવવા એ પણ જરા ધ્યાન રાખો કે THER અહીં પણ આવે છે બ્રધર બી આર ઓ THER SA THER MO THER મધર જો સ્પેલિંગ હે તો ઇસમે મધર M O T H E R યહાં પે ભી THER આતા હે યહાં પે ભી THER આતા હે યહાં પે ભી THER આતા હે મધર કે લિયે હમ લિખેંગે M O ફાધર કે લિયે લિખેંગે F A અને બ્રધર કે લિયે લિખેંગે B R O ઠીક હે કિસે કિસ તરહ સે ઇઝીલી M O THER F A THER B R O THER ઠીક હે ઇસ તરહ સે હમે બચ્ચો કો તૈયાર ભી કરના હે નેક્સ્ટ જો આતા હે राइट एल फॉर लिविंग एंड एन फॉर नॉन लिविंग लिविंग मतलब जिसमें जान होती है जो चलता है जो फिरता है जो तो वो लिविंग है और वो जो चलता नहीं है वो नॉन लिविंग है चलो मोबाइल माय मोबाइल फोन लिविंग है नॉन लिविंग नॉन लिविंग वो चलता नहीं है वहां पे पड़ा है तो वहां पे भी पड़ा रहेगा चलता नहीं है सो इट इज अ नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम एन क्या लिखेंगे बेटा एन ये है क्या वॉटर बॉटल या बॉटल तो ये भी एन N for non-living, N for non-living, non-living का मतलब क्या होता है वो चलती नहीं है वो फिरती नहीं है वो खाती नहीं है वो पीती नहीं है ऐसी हर चीज को आप कहेंगे non-living और ऐसी हर चीज जो खाती है पीती है चलती है सोती है जागती है स्कूल जाती है इसको क्या कहेंगे हम लिविंग सी ही इज अ टीचर ही इज अ टीचर टीचर चलते भी है टीचर टीच भी करते हैं सो टीचर इज अ लिविंग ऑब्जेक्ट टीचर इज अ बेटा लिविंग ऑब्जेक्ट नेक्स्ट जो आते हैं आपको आप नेक्स्ट स्लाइड जो है वो नेक्स्ट स्लाइड आपकी ये है स्लाइड जरा देख लेते हैं कि भाई नेक्स्ट स्लाइड जो है वो नेक्स्ट स्लाइड यहाँ पे है देख लीजिए बेटा फिल इन द ब्लैंक्स विद द करेक्ट कलर ऑफ एंड चूज द करेक्ट ये करेक्ट कलर कौन सा है ये देखना फिल इन द ब्लैंक विद द करेक्ट नेम ये जो है यहाँ पे कौन सा नेम कलर कौन सा आता है ये और ऑफ द कलर कलर कौन सा आएगा इसमें ये नीचे दिए गए हैं कलर्स कलर्स आर गिवन Now, सबसे पहले what you have to do? सबसे पहले you have to identify the object. जो object है उसको identify करना है बेटा what is this? What is this? Now, think about it. कि भाई बनाना का कलर कौन सा होता है Very nice. बनाना का कलर कौन सा होता है बेटा येलो होता है तो बनाना के साथ में येलो को ज्वाइन करना है अदरवाइज यू हैव टू राइट हियर वाई ई डबल एल ओ डबल्यू येलो ओके नाउ what is this? What is this? Apple. Apple कौन सा कलर का आता है रेड कौन से कलर का आता है बेटा रेड वेरी इज रेड कलर रेड कलर यहाँ पे है तो ये आ गया आपका रेड कलर तो यहाँ पे आप लिखेंगे R E D कहाँ देख के लिखना है देख के लिखना है गलती मत करना इसमें यहाँ पे नीचे गिवन है यहाँ पे दिया हुआ है उसको देख के लिखना है आपको Now what is this? L E A F लीफ पत्ते है ना पत्ते वन टू थ्री लीव्स है तो लीव्स का कलर कौन सा होता है भाई वेरी गुड लीव्स का कलर कौन सा होता है ग्रीन लीव्स जो है वो ग्रीन कलर के होते हैं तो ग्रीन कलर यहां पे आता है सो आई हैव टू राइट जी आर ई ई एन ओके नेक्स्ट जो आती है स्लाइड आपकी ये आती है कि कनेक्ट द फ्लावर विद देयर पिक्चर नाउ सबसे पहले ये व्हाट इज दिस आर ओ एस ई रोज ये कौन सा है एल ओ टी यू एस लोटस लोटस कौन सा है और रोज कौन सा है दिस इज द रोज गुलाब ये कमल तो यहां पे रोज को इससे ज्वाइन करेंगे और लोटस को इससे ज्वाइन करेंगे नेक्स्ट जो स्लाइड आती है आपकी बेटा कनेक्ट द फ्रूट्स विद देयर पिक्चर कौन सा फ्रूट है पहले पढ़ो इसको नाउ वी हैव टू मेमोराइज दिस स्पेलिंग्स आपको स्पेलिंग भी तैयार करने हैं कि भाई ये स्पेलिंग कौन सा है ये स्पेलिंग कौन सा है इसको कैसे याद करेंगे एप्पल का स्पेलिंग कौन बोलते हैं भाई बोलो जी ए पी पी एल ई और बनाना बी ए भाई एप्पल कौन सा है ये एप्पल है कि ये एप्पल है दिस वन इज एप्पल एप्पल इज रेड बनाना कौन सा है ये बनाना इज Y E डबल L O W बनाना इज येलो बनाना इज येलो नेक्स्ट स्लाइड कौन सी आती है बेटा कनेक्ट द वेजिटेबल्स वेजिटेबल्स भी हम जानते हैं कॉलीफ्लावर जानते हैं ब्रिंजल जानते हैं पोटेटोज जानते हैं टोमेटोज जानते हैं ऑनियन जानते हैं कि नहीं जानते वी हैव लर्न ऑल दिस थिंग्स इन द क्लासरूम सो दीज आर टोमेटोज एंड दिस इज अ ब्रिंजल स्पेलिंग भी याद करना है घर पे जाके चेक करना है पेरेंट्स चेक देयर नोटबुक्स उनकी नोटबुक चेक करेंगे आप नोटबुक में एवरीथिंग इज डिस्क्राइब एवरीथिंग इज गिवन सो चेक देम नाउ क्लासीफाई फ्लावर्स फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स देखो सपोज ये देखा है क्या है टोमेटोज टोमेटो क्या आएगा
वेजिटेबल्स, क्या आएगा बेटा? वेजिटेबल्स में टोमेटो आएगा, वेजिटेबल्स में ये ब्रिंजल आएगा, वेजिटेबल्स में ये कैरेट आएगा, वेजिटेबल में ये क्लॉरीफ्लावर, वेजिटेबल्स में ये ऑनियन, ये सब वो वेजिटेबल्स है। कौन से बेटा? वेजिटेबल्स। कौन से बेटा? वेजिटेबल। फ्रूट्स में कौन सा है? तो फ्रूट्स में कौन सा है? ये क्या है बेटा? बनाना। ये क्या है? वाटरमेलन। ये क्या है? चेरी। चेरी और स्ट्रॉबेरी। और कोई दिखता है फ्रूट? नो, नो फ्रूट इज देयर। नाउ फ्लावर्स। फ्लावर्स में क्या है? लोटस। और क्या आएगा? रोज। और क्या आएगा? लिली। और इस तरह से फ्लावर्स, वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स। नेक्स्ट स्लाइड आपकी आती है, राइट द मिसिंग लेटर्स। बेटा ये याद रखना है, राइट द मिसिंग लेटर्स विद द हेल्प ऑफ द नेम्स ऑफ द एनिमल्स गिवन बिलो। नीचे नाम दिया है, H O R S E हसन, S H E E P G O A T। अब यहां पे देखो H फिर ब्लैंक, ब्लैंक मतलब खाली जगह, कुछ लिखा नहीं है मैंने। R देन ब्लैंक देन E। यहां पे क्या है? G देन ब्लैंक, A देन ब्लैंक। चलो यहां पे H है तो H से कौन स्टार्ट करता है? यहां पे स्टार्ट होता है H, यस H। फिर ये तो S से स्टार्ट होता है तो एच यहां पे है, फिर कौन सा आएगा? ये ओ यहां पे आ जाएगा, एच ओ आर, आर तो आ गया, फिर कौन सा आएगा? एस ई, हॉर्स, एच ओ आर एस ई, हॉर्स, एच ओ आर एस ई, हॉर्स। क्या आता है बेटा यहां पे? तो यहां पे ओ और यहां पे एस, हॉर्स। ठीक है, यहां पे क्या आएगा बोलो? जी, जी के बाद क्या आता है बेटा? वेरी गुड, गुड, G-O-A-T, what? ठीक है? लास्ट स्लाइड आपकी है, कौन सी है? ओके, राइट द नेम ऑफ द बर्ड इनसाइड द बॉक्स। विच एनिमल, विच बर्ड इज दिस? पीकॉक। विच बर्ड इज दिस? क्रो। क्रो का स्पेलिंग कौन सा है? C-R-O-W, ये क्रो। और ये पीकॉक, P-E-A, P-E-A-C-O-C-K, पीकॉक। ओके, थैंक यू।